हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से हमारे आज की इस नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में देखेंगे हमारे पास में होम थिएटर है इंटेक्स कंपनी का। तो इसका जो प्रॉब्लम है, इसका बेस वगैरह सब कुछ चालू है और इसका जो आउटपुट स्पीकर है, मतलब ये जो स्पीकर है हमारे ट्रेबल, वो नहीं बज रहा है। 3 IC वाला होम थिएटर है, तो इसमें जो 2 ए साइड से बज रहे हैं हमारा जो ट्रेबल है ये वाला, और एक साइड से नहीं बज रहा है। तो देखते हैं जिसका फॉल्ट है। पहले तो मैं आपको तो देखिए दोस्तों, ये जो हमारी प्लेट है वो 3 IC वाली है, मतलब एक बेस के लिए और 2 जो हमारी ट्रेबल है इसके लिए रहती है और एक बेस के लिए। तो इसमें की जो एक IC उसके अंदर प्रॉब्लम है। सबसे पहले हम इसकी जो है वोल्टेज चेक कर लेंगे और बाद में देखते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ पे आ रहा है। तो देखिए दोस्तों, अभी मैंने जो होम थिएटर को चालू कर दिया है। अभी हम ये जो मल्टीमीटर है इसको DC वोल्ट 200 पे सेट कर लेते हैं और हमारे जो एक पिन है उसको ग्राउंड कर लेते हैं और इधर साइड से बराबर है। लेकिन ये जो हमारी बीच वाली है यहाँ पर वोल्टेज का थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है, 7 वोल्ट के करीबन बता रहा है और इधर साइड से भी और यहाँ पर बराबर है। मतलब एक जो एक हमारी बेस के लिए और ये ट्रेबल के लिए। तो देखिए दोस्तों, बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं ब्रश से। हमारी पुरानी वाली ये देखिए पूरी ब्रेक हो गई थी और ये नई वाली। तो अभी हम इसके अंदर नई वाली इंस्टॉल करते हैं। साइड से जो हमारा आवाज़ आ रहा था और इस साइड से नहीं आ रहा था, अभी साइड से भी चालू हो गया।